क्या आप अपने घर के डेली लॉन्ड्री के लिए एक हाई कैपेसिटी और एनर्जी एफिशिएंट वॉशिंग मशीन तलाश रहे हैं? वर्लपूल 8.5 kg मशीन आपके वॉश एक्सपीरियंस को बेहद आसान बना देगी। ये बेहतरीन अप्लायंस स्मॉल और मीडियम साइज फैमिली के लिए एकदम परफेक्ट चॉइस साबित होगा। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। 5 स्टार एनर्जी एफिशिएंसी एंड 1400 RPM मोटर। ये वॉशिंग मशीन शानदार 5 स्टार एनर्जी रेटिंग के साथ आती है जो बेहतरीन इलेक्ट्रिसिटी और वाटर सेविंग्स सुनिश्चित करती है। इसके साथ ही इसमें पावरफुल 1400 RPM मोटर दिया गया है जो सुपीरियर स्पिन स्पीड जनरेट करता है। इस जबरदस्त कॉम्बिनेशन की मदद से भारी कपड़े भी बहुत क्विकली सूख जाते हैं और ओवरऑल वॉश परफॉर्मेंस में कोई समझौता नहीं करना पड़ता। इंट्यूटिव कंट्रोल पैनल एंड इनबिल्ट लिंट फिल्टर। इसका टॉप कंट्रोल पैनल बहुत ही सिंपल और इजी टू यूज डिजाइन के साथ आता है जिसमें वॉश टाइमर, ड्रेन और ड्राई के लिए डेडिकेटेड नॉब्स दिए गए हैं। बेहतर क्लीनिंग क्वालिटी के लिए इसमें इनबिल्ट लिंट फिल्टर मौजूद है जो ट्रिपल एयर फिल्ट्रेशन के जरिए कपड़ों से सारा लिंट हटाता है। ये बेहतरीन सेटअप आपके लॉन्ड्री रूटीन को एकदम स्मूथ बनाता है। टर्बो ड्राई टेक्नोलॉजी फॉर फास्ट ड्राइंग। इस अप्लायंस में एडवांस टर्बो ड्राई टेक्नोलॉजी का बेहतरीन उपयोग किया गया है जो मशीन की ड्राइंग पावर को दोगुना कर देती है। सिर्फ 10 मिनट के क्विक ड्राई टाइम में आपके धुले हुए कपड़े लगभग रेडी टू वेयर कंडीशन में आ जाते हैं। ये पावरफुल फीचर खास तौर पर बिजी शेड्यूल या खराब मौसम में यूजर्स को बहुत बड़ा एडवांटेज देता है। रस्ट प्रूफ बॉडी एंड कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी। इस वॉशिंग मशीन की बिल्ड क्वालिटी एकदम टैंक जैसी मजबूत और सॉलिड है। इसका प्रीमियम रस्ट प्रूफ प्लास्टिक बॉडी और स्मार्ट रैक प्रोटेक्शन फीचर इसे लंबे समय तक सेफ रखते हैं। कस्टमर सेटिस्फैक्शन के लिए इसमें 4 ईयर कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी और वॉश मोटर पर शानदार 10 ईयर की वारंटी मिलती है जिससे लंबे समय तक ड्यूरेबिलिटी की कोई टेंशन नहीं रहती। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।